चोट तो नहीं लगी क्या आपको? खांसी जुकाम बुखार रहता है, सांस लेने में दिक्कत रहती है। ठीक है, जब बोला जाएगा कि सांस रोको तो आपको पेट फुलाना है, ठीक है। और जब बोला जाएगा सांस ले लो जब पेट निकालना है। तो हाथ आपके दोनों ही पीछे रहेंगे, हाथों को आगे नहीं करना है। पास में आओ, पास में आओ।